हेलो दोस्तों, इस लैपटॉप में हम M.2 SSD इंस्टॉल करेंगे। सबसे पहले जो राइट साइड में लॉक है इसे स्लाइड करके अनलॉक करना है और जो लेफ़्ट साइड वाला है इसे जस्ट स्लाइड करेंगे और ये बैटरी बाहर निकल आएगी। अभी हमने इसके बेस पे जो स्क्रूज दिए हुए इसको हम खोलेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10, टोटल 10 स्क्रूज है। इसको हमने अनलॉक कर लेना है। एक अच्छे मैग्नेट वाला स्क्रू ड्राइवर ले लीजिए। इनमें सभी स्क्रूज की साइज़ सेम है। इस मॉडल में जो मदरबोर्ड है वो टच पैड पे फिक्स है, सो हमारा बेस है वो बाहर की तरफ निकलेगा। अभी हमने डीवीडी ड्राइव को स्लाइड करके बाहर निकाल लेना है। ये हमारा डीवीडी ड्राइव निकल गया। अभी जो हिंज के स्क्रूज है उसके लिए सबसे पहले हमने पैनल को थोड़ा ओपन करना है। फिर हमने जो हिंज के 2 स्क्रूज है स्टॉपर रबड़ के नीचे होते हैं, इसको हम खोल लेंगे। स्टॉपर रबड़ आप निकाल सकते हो ओपनर की मदद से। जो इसके आगे की स्टॉपर रबर से वो मिसिंग है। फ़िलहाल जो बैक साइड है हिंज के पास वो हम प्रॉपर्ली निकाल लेंगे। जैसे जैसे मॉडल पुराना होता जाता है तो इनमें क्या होता है कि इनकी हिंजें वीक हो जाती हैं जहाँ पे टाइट होती है। इसके कारण कई बार वो डैमेज होने का रिस्क होता है, इसलिए हमने पैनल को ओपन करके इसके हिंज के स्क्रूज खोले हैं। अभी हमने ओपनर की मदद से इसके टच पैड और बेस के बीच में जो गैप है उसमें ओपनर को डाल के इसके जो प्लास्टिक के लॉक्स है इसको हम अनलॉक करेंगे। सभी साइड से हमने अनलॉक कर लेना है। फिर धीरे से पैनल को नीचे करके बेस को बाहर की तरफ हमने खींच लेना है। ये आप देख सकते हैं हमारा बेस निकल गया। ये हमारा लैपटॉप का इंटरनल पार्ट है। इसमें आप देख सकते हैं ये हमारा वाईफाई कार्ड लगा हुआ है और ये सीपीयू फ़ैन है। ये हीट सिंक लगा हुआ है और नीचे प्रोसेसर है। ये हमारी रैम की 2 स्लॉट्स है DDR4 और ये हार्ड डिस्क और स्पीकर्स है। भी हम आपको इसमें SSD इंस्टॉल करके दिखाते हैं। इसमें M.2 स्लॉट भी है, उसमें हम आपको SSD इंस्टॉल करके दिखाएंगे। ये देखिए M.2 जैसा कट बना है ठीक वैसे ही इंस्टॉल होगी। इसको अगर आप उल्टा इंस्टॉल करने की ट्राई करेंगे तो ये इसमें फिट नहीं होगी। जैसे कट बना है ठीक वैसे ही इंस्टॉल होगी ये SSD। आपने अंदर डालना है, जैक में डाल के नीचे करके वहाँ पे स्क्रू की ऑप्शन होगी, वहाँ पे हमने स्क्रू को टाइट करना है। हम 256 GB SSD डाल रहे हैं ज़ेबस्टर की। अभी हम इस लैपटॉप की सर्विस करेंगे। सर्विस में मेन इसका फ़ैन आप देख सकते हैं कैसे डस्ट से भरा है, इसको हम क्लीन करेंगे। एक स्क्रू दिया होता है हिंज के पास, इसको हम खोल लेंगे। स्क्रू को आपने ध्यान से खोलना है। इसके साथ डिस्प्ले केबल और वाईफाई केबल होती है, साथ में चार्जिंग जैक की केबल भी होती है। अभी अपने फ़ैन को उठा के जो केबल है इसको डिस्कनेक्ट कर देना है।
ये हमारा फ़ैन निकल गया। अभी हमने हीट सिंक को निकालना है। हीट सिंक पे 4 स्क्रूज दिए हुए हैं, इसको हम खोल लेंगे। धीरे से ऊपर उठा लेना इसको। इस पर थोड़ी बहुत डस्ट है, ये प्रॉपर क्लीन करनी है हमने। और जो प्रोसेसर के ऊपर जो पुरानी थर्मल पेस्ट है, इसको हमने किसी क्लॉथ की मदद से साफ़ कर लेंगे। बाकी डस्ट वगैरह को हम ब्रश की मदद से साफ़ कर लेंगे। कोई भी कॉटन का कपड़ा, उससे आप पुरानी जो थर्मल पेस्ट है उसको साफ़ कर लेना है। प्लस जो हीट सिंक के ऊपर है उसको भी हमने साफ़ कर लेना है। अब हीट सिंक और मदरबोर्ड को प्रॉपर क्लीन करके जो नई वाली थर्मल पेस्ट है इसको हम ऐड करेंगे। जो इसका आप फ़ैन देख सकते हैं, इसमें काफ़ी डस्ट है, इसको आपने प्रॉपर्ली साफ़ करना है। फ़ैन हम आपको दिखा देते हैं। फ़ैन के ऊपर एक स्क्रू दिया होता है, उस स्क्रू को खोल के, ये देखिए एक स्क्रू दिया हुआ है, इसको खोलेंगे। फिर साइड में लॉक्स दिए हुए हैं, इसको हम अनलॉक कर लेंगे। और जो इसके ऊपर स्टील का कवर होता है ये निकल जाएगा बाहर। ये ओपनर की मदद से आप इसको अनलॉक कर सकते हो। इस मॉडल में जो फ़ैन है ये बाहर नहीं निकलता। इसको हमने ब्रश की मदद से प्रॉपर्ली क्लीन कर लेना है। अभी हम इसको कवर को भी क्लीन करके इसको फिट करेंगे। सभी तरफ से रख के लॉक्स को प्रेस कर देना है ताकि ये लॉक्स प्रेस हो जाए। फिर इस पे जो एक स्क्रू है इसको हम टाइट कर लेंगे। अभी हमने इस पे प्रोसेसर पे थर्मल पेस्ट ऐड करनी है। ये आप देख सकते हैं, इस पे हमने थर्मल पेस्ट ऐड करके फिर इसके ऊपर अभी हम हीट सिंक को फिट करेंगे। इसके ऊपर रख के इसके जो 4 स्क्रू है इसको हमने टाइट कर लेना हीट सिंक के। अभी हम फ़ैन को ऐड करेंगे। फ़ैन की सबसे पहले हमने केबल को अटैच करना है। केबल को कनेक्ट करके ध्यान से केबल को कनेक्ट करना है। फिर हमने फ़ैन को फिक्स करना है। पहले हिंज वाली साइड में इंसर्ट करके फिर नीचे प्रेस करना है और इस पे एक स्क्रू दिया हुआ है, उसको हमने टाइट कर देना है फ़ैन का।
अभी हम इसके ऊपर बेस को रख के बेस को पहले क्लीन कर लेंगे, फिर हम बेस को ऊपर रख के पैक कर देंगे लैपटॉप को। ये हमने बेस को ऊपर रखना, प्रॉपर्ली रख के सभी साइड से प्रेस कर देना है ताकि जो प्लास्टिक के लॉक्स है वो प्रॉपर्ली लॉक हो जाए। फिर हमने हिंज के 2 स्क्रू से सबसे पहले इसको हम टाइट करेंगे। अब इसके ऊपर हम स्टॉपर रबर है, इसको हम फिक्स कर देंगे। इस पर डबल टेप पहले ही लगी होती है। फिर हमने जो डीवीडी ड्राइव है इसको हम साफ़ करके इसको हम अंदर डाल देंगे। इसको स्लाइड करना है अंदर की तरफ, और अभी हम बेस के सभी स्क्रूज़ को टाइट कर देंगे। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, और वीडियोस के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए नई नोटिफिकेशंस के लिए। लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए अगर आपको इससे कोई मदद मिली हो। अभी हम बैटरी को साफ़ कर लेंगे और फिर बैटरी को इंसर्ट कर देंगे। बैटरी को जस्ट आपने वहाँ पे कनेक्टर वाली साइड में रख के अंदर की तरफ पुश करना है। ये पुश किया, ये ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगा लेफ़्ट साइड। राइट वाला आपने स्लाइड करके लॉक करना है। अभी बाकी साइड से प्रेस कर लेना ताकि कोई प्लास्टिक का लॉक रह गया हो वो फिक्स हो जाएगा। अभी हम इसे ऑन करके चेक कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं, ये हमने बायोस ओपन की है। शुक्रिया।